हाय हेलो नमस्कार। आज प्रथम थर पाई मोर 11th पेंटिंग पिला माने आउटडोर स्टडी पाई तांको बिल्डिंग रो बाहर को होइथिली। दुईटा पॉट थिला स्टेज ऊपर जोटा कि से माने स्टडी करुथिले। बहुत भूलभाल तो करुथिले जेहेतु प्रथम थर पाई किछि गोटे जिनिस को देखि से माने ट्राई करुथिले। तांको पे बिल्कुल नुआ थिला किंतु क्लास रे से माने बहुत मजा कले। हस मजाक मस्ती होता कहीं किए कौच मैम मोर होनी यहाँ केमती हम कौन हम एगुड़ा तो आम बिल्कुल आगुरी कर जहाँ भी कर ब्लैक बोर्ड रे करती आम करूँ कि पिला अच्छा बिल्कुल नुआ आम विद्यालय जो से बिल्कुल आर्टर किसी नॉलेज ना तथापि से चेष्टा कर हिसाब से क्लास टी बहुत ही बढ़िया थिला फन थिला मजा लगे। नेक्स्ट टाइम आशा करुँच पे आहरी भल करेंगे शिखे जेहेतु फास्ट ईयर टाइम बहुत अच्छी लर्न करने आशा और विश्वास से निश्चित भाव में भल करेंगे। रही पुणी नुआ कंटेंट सहित धन्यवाद।